हेलो एवरीवन, दिस इज द बेड़ा घाट। आपने देखा है कि वो धुआंधार वाटरफॉल है, वही आगे आके जो संगमरमर की रॉक्स हैं उनके बीच से जो पानी जाता है वही बेड़ा घाट बन जाता है। सो दिस इज द ब्यूटीफुल व्यू ऑफ बेड़ा घाट। यू कैन सी दिस द मार्बल रॉक्स, डिफरेंट कलर की मार्बल रॉक्स हैं ये। तो कुछ इस तरह का नज़ारा है यहाँ का। अगर मैं आपको पीछे दिखाऊं तो प्रकृति का एक खूबसूरत सा उपहार है ये ह्यूमन बींग्स के लिए। सो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं इसको कहीं पे एडिट ना करूं वीडियो, क्योंकि बिल्कुल नेचुरल वीडियो है, बिल्कुल नेचुरल कैप्चर करना चाहता हूं इसे। सो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता इसे मैं एडिट करूं, क्योंकि ये पानी का हल्का बहाव और जो वो चल रहे हैं चप्पू, सो उसकी आवाज़ आपको बिल्कुल नेचुरल तरीके से आप उसे महसूस कर सकें, बस यही कोशिश रहेगी मेरी। बेड़ा घाट और धुआंधार वाटरफॉल पूरे इंडिया में नहीं, पूरे वर्ल्ड में फेमस है। जो भी ट्रैवल फ्रीक हैं आप उनसे पूछ सकते हैं, फ्रिक्वेंटली बता देंगे कि हाँ ये जबलपुर में है। सो लुक दिस, ये देखिए आप, इसका कलर थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा गोल्डन कलर का है ये। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो, और एक बार ये पीछे का व्यू जहाँ से हम लोग अभी वापस आए हैं, इस तरह का नज़ारा है ये। लुक दिस ब्यूटीफुल व्यू। आपको पानी बिल्कुल शांत लग रहा होगा, बट ये इतना शांत नहीं है। और तकरीबन इसकी गहराई 80 फीट है। तो ये आप एक खूबसूरत नज़ारा देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये थोड़ा सा डिफरेंट कलर है इसका, बिल्कुल डार्क येलो या आप इसको गोल्डन भी कह सकते हैं। सो कुछ इस तरह का नज़ारा है ये। अलग अलग कलर के मार्बल हैं, जो कि ये देखिए, ये एक डिफरेंट कलर है, बिल्कुल वाइट लग रहा है, बिल्कुल हल्का सा येलो लिए हुए है ये वाइट में। अगर सनलाइट रिफ्लेक्शन नहीं होगा तो शायद आपको दिख भी गया होगा वो। और ये वाला मार्बल टोटल ब्लैक लग रहा है। और ये पानी एकदम साफ है, ऐसा नहीं कह सकते आप कि पानी गंदा बिल्कुल भी नहीं है, एकदम साफ पानी है नर्मदा नदी का। नाव वाला बोल रहा है 350 फीट गहरा है, और बिना लाइफ जैकेट के हम लोग यहाँ पे हैं। तो इट्स वेरी डेंजरस, ब्लॉग बनाना आसान नहीं है। इस बेड़ा घाट में बहुत से मूवीज़ की शूटिंग हुई है। नाव वाले साहब बता रहे हैं कि बहुत ढेर सारी मूवी की यहाँ शूटिंग होती रही है पुराने समय से। और रिसेंट में अभी मोहनजोदाड़ो की यहाँ शूटिंग हुई थी, आपने देखी होगी मोहनजोदाड़ो मूवी। और ये कुछ पास से मार्बल्स दिखाना चाह रहा हूँ आप लोगों को।
जलजला मूवी की भी शूटिंग हुई थी। ये देखिए खूबसूरत नज़ारा। हाँ, सेकंड टाइम है मेरा। फर्स्ट टाइम आएंगे तो आप को बहुत अच्छा लगेगा ये। वो बोल रहे हैं कि वो सामने जो गुफा दिख रही होगी आपको, हल्का सा होल दिख रहा होगा आई थिंक। तो बोलते हैं वहाँ पे पहले कभी साधु वगैरह रहा करते थे। तो सारी चीजें मेंशन कर रहा हूँ भैया, कोशिश में हो कि कुछ छूटे ना। छोटा सा झरना दिख रहा है आपको सामने, और हर तरफ रॉक्स हैं, इसके अलावा कुछ नहीं है। मार्बल्स हैं, डिफरेंट कलर है, पानी है, एक अजीब सा सुकून है। हाँ, वहाँ बहुत तेज हो गई। बस यहीं से नाव वो सामने ऊपर कुछ बच्चे चढ़े हुए हैं। अगर आप उनको थोड़े से पैसे दे देंगे तो 50 रुपए में जंप मार जाते हैं। तो आप जैसे बोलोगे 50 रुपए देंगे, तुरंत जंप मार जाएंगे वो। बट जंप तभी मारेंगे जब आप उनको पैसे दोगे।